हाँ भाई चल रहे ना दिहाड़ी पे। रुको जरा। हाँ भाई तुम चल रहा था कहाँ? दिहाड़ी पे? ना। क्यों? मेरी मर्जी। फिर घर तक क्यों आया टिफिन ले गए? दिहाड़ी पे जाने को। फिर जा क्यों नहीं रहा? मेरी मर्जी। फिर यहाँ क्यों बैठा अपने घर चला जीप दिहाड़ी बन जा रहा? यार घर नहीं मैं जा सकता। क्यों? घर वालों ने दिहाड़ी पे भेजा। फिर चल दिहाड़ी पे। मैं नहीं जाता। क्यों? मेरी मर्जी। अब भाई मुझे 3 मजदूर चाहिए। तो 3 तब हो तो गए। किक कर। मैं 2 ये 1 तू। तो भाई मैं मजदूर थोड़ा ही हूँ। और तू कौन है? मैं तो मालिक हूँ। तो मजदूर कौन है? तू है। तू क्यों नहीं है? तो मुझे क्या पता? और किसे पता? ओ मेरे बाप तू दिहाड़ी पे चल रहा है नहीं? ना। क्यों? मेरी मर्जी। चल तो ध्रुव पर यार। अच्छा मुझे आगे तार दियो। अब कहाँ जा? रिश्तेदारी में होगा हूँ। मैं तो दिहाड़ी पे आया था। हाँ। फिर रिश्तेदारी में क्यों जा रहा? मेरी मर्जी। आप लड़कियों का कितना अच्छा होता है ना, करना कुछ और।